दोस्तों प्रणाम। एक बार फिर से आप सभी देशवासियों का हमारे YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत बंधन है। पिछले वीडियो में जो आप लोगों ने प्यारा आशीर्वाद दिया उसके लिए मैं पुनः अपने पूरे चैनल परिवार सहित आपका आभारी ऋणी हूँ और भरोसा करता हूँ कि आने वाले जितने भी वीडियोस मेरे इस चैनल से पड़ेंगे उसको भी आप लोग इसी तरह से अपना आशीर्वाद देते रहेंगे। बड़ी चर्चा होती है, हमारे तमाम इष्ट मित्र जो हमारे चैनल के रेगुलर श्रोता हैं वो निवेदन भी करते हैं कि संतोष भैया आप क्यों गायब कर देते हैं, 2 दिन 3 दिन बीच में क्यों कुछ नहीं डालते हैं। बहुत मैटर होगा आपके पास, बहुत कुछ है, लेकिन मैं जो देख रहा हूं, जो YouTube की कंडीशन देख रहा हूं, जो YouTube पर काम करने वालों की कलाकारी देख रहा हूं, पता नहीं क्या मन बड़ी घृणा में होता है, बड़ा छिन्न होता है मन ये सब दृश्य देखने के बाद। भी बड़े बड़े समाचार वाले चैनल जो समाचार के बड़े बड़े चैनल है ना, वो क्या डाल देंगे कोई भरोसा नहीं। अभी कल परसों मैंने आज तक को देखा, अतीक अहमद का काफिला गुजरात से प्रयागराज आ रहा है, बीच में अतीक उतरता है पेशाब वशाब करने के लिए, तो पता चला कि कैमरा उसके पीछे पीछे दौड़ रहा है। यहां तक कि वो सारे सिस्टम्स उठा करके, वो सड़कों की चीज उठा करके चैनलों पर चलना शुरू हो गया। देश में कहां करप्शन है, कहां जनता को क्या जरूरत है, जनता की क्या समस्या, क्या परेशानी है, यहां तो लोगों का ध्यान जा ही नहीं रहा है। उल्टी सीधी जगह ले जा करके भिड़ा रहे हैं। मेरे पास भी बहुतेरे मुद्दे हैं जिसपे हम घंटे 2 घंटे आधे घंटे 20 मिनट डेली आपसे बात कर सकते हैं। प्रूफेड मुद्दे हैं जिनका प्रूफ के साथ हम बात कर सकते हैं, तमाम जिरह कर सकते हैं, आपकी पंचायत बैठा सकते हैं। और ये दिन भी आएगा जब हम आप लोगों के बीच में इस तरह से बातचीत करेंगे, इस तरह से अपनी बात रखेंगे। बस थोड़ा सा समय का इंतजार है। कहते हैं चमकता रहेगा समय का सितारा, समय ने बसाया समय ने उजारा। तो वक्त का हर शय गुलाम, पुरुष बली नहीं होता है, समय खुद बलवान। तो जल्द ही हम मिलेंगे इन सारे सिस्टमों के साथ आप लोगों के बीच में, और ढेर सारे विषयों पर ढेर सारी चर्चाएं हमारी आप लोगों से होती रहेंगी। लेकिन फिर भी बीच बीच में जो छोटी छोटी चर्चा हम आप लोगों से करते हैं और इस पे जो आप लोगों का प्यार आशीर्वाद दुलार मिलता है मुझे, इसके लिए यह चैनल परिवार आपका बहुत बहुत आभारी ऋणी है। 23/3/2023 शहीद दिवस के अवसर पर जो मैंने वीडियो डाला था और इसको मैंने पेंडिंग रखा था। एक कविता है, इंद्रेश यादव जनपद जौनपुर के बहुत अच्छे राइटर हैं, और इंद्रेश कवि की कलम की एक कविता है, मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा। मैं इस कविता को पढ़ना चाहूंगा और मुझे भरोसा है कि आप जरूर इनकी कलम को सराहेंगे। शहीद दिवस के अवसर पर बलिदानी वीरों को, देश के उन सपूतों को आपकी कलम ने नमन करते हुए लिखा था। एक एक लाइन पे आप लोग गौर करिएगा। कलम लिख आज उनकी कहानी, कलम लिख आज उनकी कहानी, आजादी के खातिर जो कर दी कुर्बान जवानी, कलम लिख आज उनकी कहानी। कलम लिख आज उनकी कहानी, आजादी के खातिर जो कर दी कुर्बान जवानी, कलम लिख आज उनकी कहानी। आगे चलते हैं। मातृभूमि पर जिसने अपने प्राण गंवाए, मातृभूमि पर जिसने अपने प्राण गंवाए, आजादी की बलवेदी पर अपना शीश चढ़ाए, जिनका लहू पवित्र धरा पर बह गया बन के पानी, कलम लिख आज उनकी कहानी। ये जो रचना जा रही है ये इंद्रेश कवि जी की है, जनपद जौनपुर से। अगली लाइन में इन्होंने लिखा था, झूल गए फांसी पर कितने कितने गोली खाए, सो गए भारत मां की गोद में कफन नहीं वो पाए। झूल गए फांसी पर कितने कितने गोली खाए, सो गए भारत मां की गोद में कफन नहीं वो पाए। खूनों की स्याही से खींची भारत की भव्य निशानी, कलम लिख आज उनकी कहानी। खूनों की स्याही से खींची भारत की भव्य निशानी, कलम लिख आज उनकी कहानी। अगली लाइन में पुनः चलते हैं।
फांसी के फंदों से भगत सिंह क्रांति क्रांति चिल्लाए। फांसी के फंदों से भगत सिंह क्रांति क्रांति चिल्लाए, वंदे मातरम की बोली से गोरे भी थर्राए। छक्के छूट गए अंग्रेजों के घबराए अभिमानी, आज कलम लिख उनकी कहानी। आखिरी पंक्ति बताते हैं और गौर फरमाइएगा। मुझे भरोसा है कि आप लोग पसंद करेंगे। यह रचना एक बार फिर से आपको बताना चाहते हैं जनपद जौनपुर के बहुत ही अच्छे कलमकार इंद्रेश यादव जी की है, जो आप लोगों के बीच में मैं रख रहा हूं। रग में बहते अपने लहू से क्रांति आग सुलगाए। रग में, नसों में बहते अपने लहू से क्रांति आग सुलगाए, धधक उठी सीने में ज्वाला गोरों को मार भगाए। संतोष कवि इंद्रेश जी लिखते आंखों में भर के पानी, कलम लिख आज उनकी कहानी। कलम लिख आज उनकी कहानी, आजादी की खातिर जो कर दी कुर्बान जवानी। कलम लिख आज उनकी कहानी। मुझे भरोसा है कि जहां अतीक के काफिलों को आप देखेंगे, जहां आप शारस और आरिफ की दोस्ती का जिक्र आप सुनेंगे, जहां आप राहुल गांधी की सजा, संसद की सदस्यता का खात्मा से लेकर के जेल बेल तक को आप सुनेंगे, वहीं देश की आज़ादी में कुर्बान शहीदों के नाम ये 4 लाइन समर्पित कविता को भी आप लोग सम्मान देंगे। और भरोसा है कि अच्छी लगेगी तो एक दूसरे को शेयर भी करेंगे, दूसरे दोस्तों तक पहुंचाएंगे। और मैं पुनः अगली कहानी के साथ जल्द ही आपसे मिलूंगा, और तब तक के लिए आप लोगों से नमस्ते, बाय, प्रणाम।